अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हम आपको बताएंगे कि ये कैसे हाथों से पिंजरा बुनाई किया जाता है और कैसे आसान तरीका है। अगर इस तरह का पिंजरा बुनाई करना चाहते हैं घर के अंदर, अपने हाथों से प्यारे हाथों से बुनाई कर सकते हैं व्यूअर। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है इस पिंजरे बुनाई करने का, और आप भी इस तरीके से पिंजरा अपने हाथों से बग़ैर ख़र्चा किए हुए बुन सकते हैं। और मुर्गी जो भी इसके अंदर जानवर डालना चाहें वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो बहुत आसान तरीका है, ये देख सकते हो जैसे हम बुनाई कर रहे हैं हाथों से, आपने भी इस तरह से जो है ना इसकी बुनाई करनी है। बहुत आसान तरीका है, बहुत आसान तरीका है। आप भी अपने हाथों के साथ अपने पिंजरे की बुनाई करें। तो माशाल्लाह, हमारी वीडियो अच्छी लगे ज़रूर सब्सक्राइब करना है और दोस्तों के पास भी शेयर करना है और लाइक भी ज़रूर करना है व्यूअर। अगर व्यूअर आपको इसकी समझ नहीं आ रही तो आपने कम से कम 3 और 4 दफ़ा ये वीडियो को बार बार देखेंगे तो आपको समझ ज़रूर आ जाएगी इस चीज़ की, ये कैसे बुनाई हो रहा है। माशाल्लाह, ये देख सकते हो बहुत ही आसान तरीका है। आप भी ऐसे बुनाई घर के अंदर कर सकते हैं अपने हाथों से।
माशाअल्लाह वीवर देख सकते हैं हमारा पिंजरा जो है ना वो बुनाई हो चुकी है। ये रेन इसकी खिड़की भी बुनाई हो चुकी है अपने हाथों से। और माशाअल्लाह कितना प्यारे से फल जो है ना वो इसके अंदर हमने खड़ा दिया है। कितना प्यारा ये पिंजरा लग रहा है माशाअल्लाह। आप भी ऐसे अपने घर के अंदर बनाएं, बगैर खर्चे के बनाएं, माशाअल्लाह अपने हाथों से बनाएं।